Ladies and gentlemen, उड़ान भरने की तैयारी के लिए अपनी कुर्सी की पेटी बांध लें, दरवाजा बंद कर लें, कुर्सी सीधे रखें और विंडो शेड्स खुले रखें। टेक ऑफ के लिए मोबाइल फोन को पावर और सनलाइट मोड में कर लें और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को बंद रखें। साथ में सामान को सामने वाली कुर्सी के नीचे या ऊपर वाले ओवरहेड बिन पे रखें। आपातकालीन निकास पर बैठे पैसेंजर्स अपना सामान ओवरहेड बिन में ही रखें। आपकी जानकारी के लिए स्पाइस फ्लाइट पर धूम्रपान और इस फ्लाइट पे मदिरा पीना वर्जित है। धन्यवाद। In preparation for departure, please fasten your seatbelt, close your seat table, keep your seat belt upright and open your window shades. For takeoff, mobile phones must either be the power of flight mode and other electronic devices must be switched off. Please place your hand luggage in the overhead bin located right above your seat or under the seat in front of you. If you are seated in the emergency exit row, please place your hand luggage in the overhead bins only. Please note that smoking is prohibited on SpiceJet flight and consumption of alcohol is not permitted on this flight. Thank you.
ना कदम अच्छे बार माँ किलो डेमेज वीज़ा तीस के गोतरों ने आज भी वीज़ा अल्लाह जी ने लोना छोना लोना जी खर्च करना है आज 90,000 जी का वीज़ा जिन्हें 2,70,000 खर्च वीज़ा ॿियो कुझु लक्ष्य में ॿियो खर्च थियण वारो ई आहे पेट्रोल टोल टैक्स ड्राइवर 4 लाख से टोटल खर्च 4 लाख में पाण त केतिरो हलियो हिकु ॾींहुं भरतो आयो मिलियो हुअसि लास्ट बाक़ी में मां गीत खे आरो ई सां मिलियो आहे एॾो टैक्स भरतो सां हल न मां पैसा मां त केॾी महिल अहिड़ी भाए लॻंदी आहे तुंहिंजे पीउ खां वठी करे मां कर न कर मना दी आहे जंहिंमें त में ई करिणो ख़र्च वही तो पाने स्टेडी मचन चला तो सुमारी एक्टिविटीज आज मिलना से बोलते जान से ये कटे कि ये बड़ो से खास बात की चाची है या चाचू ही है कि से मोटा तले ना इधर करो आप ये सिंगल मैसेज होंगे और मान जो गाना डालो देखिए चला तो किधर जितने का बोलो डाला में कर रहे थे नॉलेज आइडिया पैसा था $5,000 कोई लालच आईफोन जब मना था करते हैं कंपनी ना फॉलो कम कराए कि कमाता है तुझे मतलब ले रहा है शाम जो है विशाल बनो जो ये कंपनी खुले यही कंपनी का कुछ नटी लोकल आइटम
Thank you.